हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं 10 ऐसी रेमेडी लाई हूँ जो कि बहुत ही सरल है और आपके बहुत काम की है। फ्रेंड्स, ये मानसून का मौसम चल रहा है तो इस मौसम में लोग बहुत बीमार पड़ते हैं। सर्दी, खांसी, गले में इन्फेक्शन बहुत ही आम बात है। हर दूसरे घर में कोई ना कोई बीमार मिलेगा जिसका इन्फेक्शन हो रखा होगा गले में, या खांसी हो रखी होगी, या सर्दी हो रखी होगी। तो उनसे बचने की मैं ऐसी 10 रेमेडी लाई हूँ जो कि बहुत ही आसान है, उसे आप आसानी से फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ऐसे 10 नुस्खे जिससे आप सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार से बच सकते हैं। तो पहला नुस्खा है, 1 कप गर्म पानी में 5-6 तुलसी की पत्तियाँ उबाल लें। इसे ठंडा करके दिन में 2 से 3 बार पिएँ। इससे आप वायरल फीवर से बच सकते हैं। मेथी दाने को पानी में उबालकर दिन में 2 बार पिएँ, इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तीसरा है काली मिर्च। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाकर चाटें। ऐसा दिन में 2 बार करने से सर्दी खांसी दूर होगी। फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें हमें आप बहुत ही आसानी से अपने किचन में ही मिल जाएंगी। और फोर्थ है अदरक। 1 चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गर्म पानी में उबाल के पिएँ। ये इन्फेक्शन और वायरस से बचाता है। 5वां है हल्दी। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिएँ, इससे बैक्टीरिया और वायरस से राहत मिलती है। देखा फ्रेंड्स, कितने आसान है। और छठा है गुड़। एक टुकड़ा गुड़ और अदरक को पीस लें। इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गर्म कर लें। इसे दिन में 2 या 3 बार खाएं, इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। 7वां है नींबू पानी और किशमिश। 1 मुट्ठी किशमिश पानी में उबाल लें। इसे आधा चम्मच नींबू पानी दिन में 2 बार मिलाकर पिएँ, इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी गले के इन्फेक्शन में और सर्दी और खांसी में। 8वां है किशमिश और अदरक। आधा मुट्ठी किशमिश और 1 चम्मच अदरक पाउडर में उबाल कर पिएँ, आराम मिलेगा। शहद, अदरक और नींबू पानी। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गुनगुने पानी में मिलाकर पिएँ, फ़ायदा मिलेगा। 10वां है आधा कप अंगूर के जूस में आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पिएँ, इससे भी राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, ये सारे टिप्स बहुत ही आसान है, इसे आप आसानी से फॉलो कर सकते हो, बीमारियों से बच सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसे हमेशा की तरह लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जब तक लिए गुड बाय।